Good morning, sunshines. Myself, Savita Chaudhary, your science subject teacher. So, we were doing chapter number 9 of science, which is the living organisms and their surroundings and habitats. Are you ready to study your science subject? First, just open your science books and come to the page number 85 of chapter number 9. In previous class, students, we discussed about terrestrial habitats and we learned about the various terrestrial habitats like the grassland, mountains and the land we discussed. So, in today's video, in continuation of that part, habitats, we are going to study the next habitat, which is aquatic habitats. So, what these aquatic habitats are, kinko kehte hain aquatic habitats? Students, aquatic habitats are the habitats under the water. Pani ke andar jo living areas hain, jahan pe organisms survive karte hain, those organisms are known, are called to be living in aquatic habitats. As aquatic word, it comes from the aqua. Aquatic word kahan se aa raha hai? Aqua se aata hai, and aqua means water. Aqua ka means kya hai? Water hota hai. So, aquatic habitat ke andar, let's study about the oceans. Pehle study karte hain hum ki ocean ke andar kya kya habitats present rehti hain, what kind of organisms are found in oceans, and what are adaptations available in those organisms. Let's start with the reading part, which says, we already discussed how fish are adapted in previous chapter. In this chapter also, humne fish ke adaptations ki baat ki thi. What kind of adaptations are found in the body of fish? Let's recall that part also. Fish, generally they have streamlined body. Fish ki jo body hoti hai, wo kaisi hoti hai? Streamlined hoti hai. What this streamlined body is, humne pehle bhi baat ki thi, this kind of shape in which the exterior and posterior ends, jo aage wale piche wale ends hain, they are tapered, bilkul narrow hote hain, and the middle portion that is broad. So this kind of shape is called as streamlined. The fish, they are having the streamlined body, then they have fins on their body, they have tail on their body. So these fins and tails are used to swim in the water. They are helpful in the swimming and in directions, changing directions also. Then the body of fish that is covered with scales, hard scales iski body ke present rehte hain, right? So these are the adaptations found in the body of a fish. Aage padhte hain, what is written over here? Many other sea animals, they have streamlined bodies. Aur bhi bahut sare animals hote hain jinki body kaisi hoti hai? Streamlined body hoti hai, which helps them easily move in water. Actually, this streamlined shape, ye jo stream shape hoti hai, streamlined shape, this reduces the friction of water. वाटर या एयर जो भी कोई मीडियम होता है, ये किसी भी सब्सटेंस को या ऑब्जेक्ट को फर्दर मूवमेंट में अपोज करता है, उसके मूवमेंट को स्टॉप करने की कोशिश करता है. बट द स्ट्रीमलाइन्ड बॉडी, इट कैन इजीली पेनिट्रेट दोज वाटर वेव्स और एयर वेव्स, उनको इजीली पेनिट्रेट कर सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं ये, तो इजी मूवमेंट में हेल्प कर रहे हैं. आगे देखते हैं रीडिंग में क्या मेंशन है यहाँ पे. दे आर सम सी एनिमल्स लाइक स्क्विड्स एंड ऑक्टोपस ऑल्सो विच डू नॉट हैव दिस स्ट्रीमलाइन्ड शेप. तो यहाँ पे टू एनिमल्स का यहाँ पे इंट्रोडक्शन हो रहा है, विच आर स्क्विड्स एंड अदर वन आर ऑक्टोपस. सो यू मस्ट हैव सीन द पिक्चर्स ऑफ ऑक्टोपस मैनी टाइम्स ऑन नेशनल जियोग्राफिक चैनल्स और टीवी पे या कभी बुक्स में आपने देखी होंगी. सो ऑक्टोपस, इट इज अ सॉफ्ट बॉडी एनिमल. वाटर के अंदर रहने वाला एक सॉफ्ट बॉडी एनिमल होता है, जिसमें एक ब्रॉड हेड है, एंड देन इट इज हैविंग एट आर्म्स. एट इसकी बॉडी में आर्म्स प्रेजेंट रहती हैं, लॉन्ग आर्म्स. दीज आर्म्स दे हेल्प इन दी इजी मूवमेंट इन दी वाटर. ये वाटर के अंदर उसको मूवमेंट करने में हेल्प करता है. सो दिस इज अ काइंड ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ एन ऑक्टोपस. ऐसी शेप होती है ऑक्टोपस की. एंड व्हाट दिस स्क्विड इज, स्क्विड क्या होता है?
स्ट्रेंड स्क्विड इट ऑल्सो लुक्स लाइक ऑक्टोपस, ये भी ऑक्टोपस जैसा ही दिखाई देता है। इसकी बॉडी में भी अलॉट ऑफ आर्म लाइक स्ट्रक्चर्स आर फाउंड, बट द बॉडी ऑफ स्क्विड दैट इज लिटिल बिट इलोंगेटेड, थोड़ी सी लॉन्ग बॉडी होती है, इलोंगेटेड बॉडी होती है, जिसपे आगे ये आर्म लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट रहती हैं। दिस काइंड ऑफ शेप इज ऑफ द स्क्विड्स बॉडी। सो दीज स्क्विड्स एंड दीज ऑक्टोपसेस दे डू नॉट हैव द स्ट्रीमलाइंड बॉडी, इनकी शेप बॉडी की स्ट्रीमलाइन नहीं होती है। देन व्हाट काइंड ऑफ एडेप्टेशंस आर फाउंड इन दीज टू एनिमल्स, दे स्टे डीपर इन द ओशियन नियर द सी बेड। सी बेड क्या है? इट इज द बॉटम मोस्ट पोर्शन ऑफ द सी, सबसे नीचे वाला जो बॉटम वाला पोर्शन होता है सी का, दैट इज नोन एज द सी बेड। तो सी बेड के पास में जनरली ये रहते हैं स्क्विड्स एंड ऑक्टोपस, एंड दे कैच एनी प्रे दैट मूव्स टूवर्ड्स देम। कोई भी प्रे जब शिकार इनके पास में आता है तो उसको दे कैन इजिली कैच एंड एनगल्फ इट, उसको खा जाते हैं ये। However, when they move in the water, जब वे वाटर के मूवमेंट करते हैं, that time their body shapes streamline. जनरली इनकी बॉडी की शेप स्ट्रीमलाइन नहीं होती है, बट whenever they are swimming in water, जब वो मूवमेंट करते हैं वाटर के अंदर, तब इनकी बॉडी की शेप जो थोड़ी सी elongate होगी, it looks like streamline जैसी हो जाती है। Let's see what is written next. These animals, they have gills. So for breathing purpose, इनकी body में क्या present है? Gills present हैं. What these gills are? Students, we are having certain breathing organs, certain respiratory organs in our body. So we human beings, we fall in the category of mammals, right? Of mammals के अंदर lungs, one pair of lungs we are having. We intake the air through the nostrils, ये जो nose पे two holes बने हुए हैं, these are called as nostrils. तो nostrils के through we intake the air, and that air through the windpipe it goes to the lungs, and lungs से हमारी body उस air में जितनी भी oxygen present है उसको utilize करती है. But these aquatic organism, जो water के अंदर organisms रहते हैं, they generally do not have the lungs in their body, because lungs के अंदर if water gets filled in those lungs, death can cause, right? हमारी death cause हो जाती है. We can drown in water, हम पानी के अंदर डूब सकते हैं. तो दे आर हैविंग सम अदर स्ट्रक्चर्स विच आर नोन एज गिल्स, इनकी बॉडी में गिल्स प्रेजेंट रहते हैं, एंड विद द हेल्प ऑफ दीज गिल्स दे एब्जॉर्ब द ऑक्सीजन विच इज डिजॉल्व्ड इन वाटर. वाटर के अंदर टू गैसेज आर हाईली सॉल्यूबल, दीज आर नंबर वन इज ऑक्सीजन एंड नंबर टू इज कार्बन डाइऑक्साइड गैस. दीज टू गैस आर हाईली सॉल्यूबल इन वाटर, इजिली डिजॉल्व हो जाती है, एंड दिस डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन गैस through the in the water is utilized by the aquatic plants and animals mein gills ke through isko use karte hain. There are some other sea animals like dolphins and whales. So you must have seen their pictures many times. Aapne dolphin ki kafi sare games bhi, water games bhi kai baar visible hote hain, aapne kai baar pictures mein dekhe honge, videos mein dekhe honge. So these dolphins and whales, though they live in water, ये पानी के अंदर तो रहते हैं, but still they do not have gills in their body. ये aquatic animals की तरह gills के through respiration breathing नहीं करते हैं. They have lungs as we have, जिसे हमारी body में lungs present रहते हैं, वैसे dolphin और whales की body के अंदर भी lungs present हैं, and in lungs के through ये oxygen को utilize करते हैं. Now how that air enters in their body, इनकी body में ये air enter कैसे करती है? For that purpose students, they breathe in air through nostrils. इनकी body में क्या present है? Nostrils present रहते हैं, और these nostrils are also called as blowholes. इनको blowholes भी कहते हैं. These nostrils or blowholes, they are situated right top of the head. जो head का सबसे topmost portion होता है, वहाँ पे ये nostrils blowholes present रहती हैं. And these whales and dolphins, they spend most of the time under the water. But whenever they have to breathe, so at the time of breathing, they come on the surface of the water. ये water के surface के ऊपर आ जाते हैं, and वहाँ से through the nostrils they intake air, और air में जो oxygen gas present रहेगी, that is being utilized by these organisms. As these blowholes, they are present at the top of head.
जो इनका हेड पोर्शन रहता है उस हेड में बिल्कुल टॉप मोस्ट पोर्शन पे यहाँ पे जनरली ये नॉस्ट्रल्स प्रेजेंट रहते हैं. एंड बिकॉज ऑफ दिस लोकेशन ऑफ नॉस्ट्रल्स ओवर हेयर व्हाट हैपेंस दे डू नॉट नीड टू कम आउट एक्चुअली पूरा उनको पानी से बाहर भी नहीं निकलना पड़ता है एंड वो इजिली ब्रीद कर सकते हैं. लेट्स सी व्हाट इज रिटन नेक्स्ट यहाँ पे और क्या लिखा हुआ है. This allows them to breathe in air when they swim near the surface of water. जब वो water के surface के पास में swimming करते हैं तो उस time इनको ये help करते हैं nostrils. They can stay inside the water for a long time without breathing. They come out to the surface from time to breathe in air. तो जब इनको breathing करनी होगी they need to come on the surface of water. Did you ever see the interesting activities of dolphins in the television program or films or ocean life? I believe that you must have observed these kind of activities. आपने कभी कहीं ना कहीं activities अपनी life में देखी होंगी. So after discussion on the oceans and the life under the ocean, कि वहाँ पे कौन से organisms present हैं, उनमें कौन से adaptations present रहते हैं, let's study the now the next aquatic habitat which is ponds and lakes. Ponds और lakes के बारे में बात करते हैं. Have you seen plants growing in the ponds, lakes, rivers and even some grains grow on a field trip to a nearby pond if possible? Now word comes if possible over here, but in present scenario we are facing the COVID-19, so I'm not just asking you or suggesting you to visit any sort of field trips. Aapko nahi jana chahiye kahin pe bhi, but this concept of this topic कैन बी अंडरस्टूड इजिली बाय लुकिंग दिस पिक्चर. हम फिगर 9.9 से इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेंगे. सो ऑब्जर्व द लीव्स स्टेम्स एंड रूट्स ऑफ दीज प्लांट्स विच आर फाउंड अंडर वाटर. सम ऑफ दीज प्लांट्स हैव देयर रूट्स. अब व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रूट्स स्टूडेंट्स. वी हैव स्टडी अबाउट द फंक्शन ऑफ रूट्स इन प्रीवियस चैप्टर्स जहाँ पे हमने डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट स्टडी किया था. सो रूट्स आर समथिंग विच हेल्प द प्लांट टू स्टैंड अपराइट. पौधे को सीधा खड़े होने में हेल्प करते हैं. एंड द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ रूट्स इज इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर एंड मिनरल्स इज बीइंग डन बाय द रूट्स. सो सम ऑफ दीज प्लांट्स जो पॉन्ड्स और लेक्स के अंदर जो प्लांट्स हैं उनकी जो रूट्स हैं दे आर वेरी लॉन्ग. कुछ प्लांट्स की रूट्स तो बहुत लंबी लंबी होती हैं. एंड सम ऑफ द प्लांट दे आर जनरली हैविंग द शॉर्ट रूट्स. जनरली जितने भी एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनकी रूट्स कैसी होंगी. दे आर हैविंग शॉर्ट रूट्स. इनकी रूट्स थोड़ी सी शॉर्ट होती हैं. द रीजन इज दैट दीज एक्वेटिक प्लांट्स दे आर ऑलरेडी लिविंग अंडर वाटर. पानी के अंदर तो ये रह ही गए हैं. सो दे डू नॉट नीड टू एब्जॉर्ब द वाटर फ्रॉम द डीप लेयर्स ऑफ द सॉइल. वहां से उसको एब्जॉर्ब नहीं करना. फॉर दैट पर्पज देयर रूट्स आर जनरली शॉर्ट. सम ऑफ दीज प्लांट्स हैव देयर रूट्स फिक्स इन द सॉइल. इनकी रूट्स जो है कुछ की फिक्स रहती हैं बिलो द वाटर. यू कैन सी दैट इन फिगर 9.9 इन द फर्स्ट डायग्राम. ये जो फर्स्ट प्लांट का डायग्राम यहाँ पे गिवन है इन दिस डायग्राम यू कैन सी दैट दीज रूट्स ऑफ दीज प्लांट्स दे आर फिक्स इन द सॉइल. वो सॉइल के अंदर फिक्स है. बट वॉट अबाउट दी अदर प्लांट्स. यहाँ पे एक दूसरा प्लांट हमें दिखाई दे रहा है विच इज फ्लोटिंग ऑन द सर्फेस ऑफ वॉटर. ये वॉटर के सर्फेस के ऊपर फ्लोट कर रहा है. एंड स्टूडेंट्स यू कैंट सी एनी सॉर्ट ऑफ रूट्स इन दिस पिक्चर. आपको यहाँ पे रूट्स दिखाई नहीं दे रही. जनरली दे आर शॉर्ट रूट्स. रूट्स होती तो है बट बहुत ही शॉर्ट होंगी. इन टेरेस्ट्रियल प्लांट्स रूट्स नॉर्मली प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर. हम बात कर चुके हैं इस बारे में. हाउएवर इन एक्वेटिक प्लांट्स रूट्स आर मच रिड्यूस्ड इन साइज. बहुत छोटी रूट्स होती हैं बात कर ली हमने. एंड द मेन फंक्शन इज टू होल्ड द प्लांट्स इन प्लेस. यहाँ पे एक्वेटिक प्लांट्स में रूट्स का इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है. होल्डिंग द प्लांट इन द प्लेस. अपने प्लेस में उनको होल्ड करना. The stems of these plants, let's see what the second adaptation. First adaptation में बात कर ली. It is the short roots. इनकी जो roots होती हैं वो कैसी होती हैं. Short होती हैं aquatic plant की. Second adaptation यहाँ पे क्या given है. That is the stems of these plants, they are long, hollow and light. इनके जो stems हैं वो long, hollow and light है. क्या रीजन है इसके पीछे. सो दैट दे कैन इजिली बैंड अंडर द वॉटर विद द फ्लो ऑफ वॉटर. अगर बहुत ही हार्ड स्टेम्स होंगे स्ट्रांग स्टेम्स होंगे तो जब भी वॉटर स्ट्रीम बहुत स्पीड के साथ फ्लो करेगी तो चांसेस हैं दैट देयर स्टेम्स कैन गेट ब्रेक. उनके स्टेम्स ब्रेक हो सकते हैं. फॉर दैट पर्पज इनके स्टेम्स कैसे हैं. लॉन्ग हॉलो एंड लाइट वेटेड है सो दैट दे कैन इजिली बैंड अलॉन्ग विद द वॉटर स्ट्रीम.
The stems grow up to the surface of the water while the leaves and flowers float on the surface of water. So you can see in the first picture of figure 9.9 कि जो इनका stem है वो नीचे से start होके वो surface of water तक grow कर रहे हैं और generally इन plants की जो leaves होती हैं या इनके जो flowers हैं either they float on the surface of water as you can see in this diagram इनके जो flowers हैं वो surface के ऊपर floating कर रहे हैं and leaves they can be submerged in the water पानी के अंदर submerged भी हो सकती हैं डूबी हुई भी हो सकती हैं and sometimes they can be found floating on surface of water like in the flower of lotus अपने lotus लिली के plant में देखा होगा उनकी जो broad leaves होती हैं वो कहाँ पे float करती हैं on the surface of water they keep on floating so this is the second adaptation of these plants found under the water what is written next some aquatic plants are submerged in water all parts of such plants under water कुछ प्लांट्स होते हैं जिनके मैक्सिमम पार्ट्स वाटर के अंदर ही सबमर्ज रहेंगे एंड देयर सर्टेन प्लांट्स जो फ्लोट करते हैं वाटर के ऊपर और सम ऑफ दीज प्लांट्स दे हैव नैरो एंड थिन रिबन लाइक लीव्स दिस इज द नेक्स्ट एडेप्टेशन ऑफ द थर्ड एडेप्टेशन हमने बात कर ली यहाँ पे एक्वेटिक प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं लाइक यू कैन सी इन दिस डायग्राम ये एक एक्वेटिक प्लांट का डायग्राम है जो पॉन्ड और लेक्स के अंदर मिलता है तो इसकी लीव्स कैसी है स्टूडेंट्स इन प्लांट्स की जो लीव्स हैं दे आर जनरली नैरो बहुत ही नैरो होती हैं राइट थिन लीव्स होती हैं इनकी व्हाई दे आर सो ऐसी क्यों है इनकी लीव्स सो दैट दे डू नॉट गेट टियर अप विद द फ्लो ऑफ वाटर अगर बहुत ही ब्रॉड लीफ होगी तो वाटर के फ्लो के साथ इजीली टेयर हो सकती है बट नैरो थिन लॉन्ग लीव्स हैं तो वाटर वेव्स कैन इजीली पास थ्रू देयर स्पेस ये जो लीव्स के बीच में स्पेस होगा यहाँ से वाटर वेव्स इजीली पास हो जाती है विदाउट डैमेजिंग दीज लीव्स दिस इज द थर्ड एडेप्टेशन ऑफ दीज एक्वेटिक प्लांट्स आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है दीज कैन बैंड इन द फ्लोइंग वाटर इन सबमर्ज प्लांट्स लीव्स आर ऑफन हाईली डिवाइडेड through which the water can easily flow without damaging them. हमने बात कर ली इस बारे में After discussion on the aquatic plants, let's talk about the aquatic animals. यहाँ पे एक frog का example given है students. But students, this frog is a kind of animal which is found underwater as well as on the land. ये पानी के अंदर भी रह सकता है पानी के बाहर भी रह सकता है That's why frogs, they fall in the category of amphibians. इन एनिमल्स को हम किस कैटेगरी के अंदर रखते हैं एम्फीबियंस की कैटेगरी के अंदर रखते हैं तो एम्फीबियंस आर दोज एनिमल्स विच कैन लिव इन द वाटर एज वेल एज ऑन द लैंड आल्सो लेट्स सी व्हाट एडेप्टेशन आर फाउंड इन फ्रॉग्स फ्रॉग्स कैन स्टे बोथ इनसाइड द वाटर एज वेल एज ऑन द लैंड एंड दे हैव स्ट्रॉन्ग बैक लेग्स इन एडेप्टेशन क्या है इनके जो लेग्स होती हैं बैक लेग्स वो तो स्ट्रॉन्ग होती हैं दे आर लॉन्ग आल्सो एंड दीज स्ट्रॉन्ग लॉन्ग बैक लेग्स दे हेल्प देम इन द लीपिंग एंड कैचिंग वो इजीली होपिंग जो करते हैं लैंड के ऊपर वो इजीली कर सकते हैं लीपिंग कर सकते हैं कैच कर सकते हैं अपने प्रे को बाई यूजिंग दोज लॉन्ग लेग्स दे हैव वेब्ड फीट अब इनके जो फीट होते हैं वो कैसे हैं दीज आर वेब्ड दैट मीन्स ये जो फीट होगा जो फिंगर्स हैं इनके बीच में ऐसे वेब जैसी स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहती है एंड दीज वेब्ड फीट दे हेल्प दीज फ्रॉग्स टू स्विम इन वॉटर वॉटर के अंदर स्विमिंग में ये इनको हेल्प करते हैं हाउ दीज फ्रॉग्स ब्रीद ये ब्रीदिंग कैसे करते हैं वेन दे आर अंडर द वॉटर जब वो पानी के अंदर रहते हैं अंडर द वॉटर दैट टाइम स्टूडेंट्स दे यूज देयर मॉइस्ट स्किन ये अपनी मॉइस्ट स्किन को यूटिलाइज करते हैं सो दैट द एयर डिजॉल्व ऑक्सीजन गैस which is dissolved in the air that can simply enter in their body and when they are on the land jab ye land pe hote hain that time these frogs they use the lungs unki body mein bhi hamari tarah lungs present rehte hain to land pe lungs ke through breathing karte hain under water they use their moist skin to breathe so students in previous few videos in previous few classes we discussed a lot about the different habitats and the animals or plants found in those habitats what are the adaptations yahan pe next paragraph mein term aa rahi hai which is
हर्बेरियम. व्हाट द हर्बेरियम इज, यहाँ पे ब्रीफ में बात कर लेते हैं अबाउट द हर्बेरियम. स्टूडेंट्स, यू कैन स्टोर अ लॉट ऑफ डिफरेंट शेप एंड साइज लीव्स. आप उनको स्टोर करके रख सकते हैं, प्रोटेक्टेड रख सकते हैं. हाउ दैट इज बीइंग डन, दोज लीव्स दे आर बीइंग केप्ट अंडर द फोल्ड्स ऑफ न्यूज़पेपर. आपने बहुत सारे न्यूज़पेपर ले लिए, उनके फोल्ड्स के बीच में आपने प्रेस करके रख दिया एक लीफ को, और फिर उनको प्रेस कर दिया अंडर योर मैट्रेसेस और अंडर योर ट्रंक्स, या कोई भी हैवी लोड हो उसके नीचे. एंड आफ्टर 6 to 7 days व्हेन यू विल ऑब्जर्व दोज लीव्स, उनमें जितना मॉइस्चर प्रेजेंट रहता है दैट इज बीइंग एब्जॉर्ब बाय द न्यूज़पेपर. न्यूज़पेपर में लीव्स के सारे मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है और वो कंप्लीटली ड्राई हो जाती है विदाउट गेटिंग श्रिंक. शिंग नहीं होती, सिकुड़ती नहीं हुई है, अपनी नेचुरल शेप के अंदर ही वो कंप्लीटली ड्राइप हो जाती है. सो दोज काइंड ऑफ लीव्स आर कॉल्ड हर्बेरियम. ये जो हम एक फाइल प्रिपेयर करते हैं ऐसे प्लांट्स को या प्लांट के पार्ट्स को ड्राइप करके, दोज फाइल्स आर कॉल्ड एज हर्बेरियम. सो नाउ इट्स अ टाइम टू टॉक अबाउट दी होमवर्क. सो योर टूडेज होमवर्क इज, स्टूडेंट्स नोट डाउन दी फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ योर होमवर्क, दैट इज क्वेश्चन नंबर 1. That is, what breathing organs are found in? First, you will mention about the octopus. Octopus के अंदर कैसे breathing organ present रहते हैं? And second, you will tell about the whales. कि whales में breathing organs कौन से present हैं? The second question of today's homework is list adaptations found in aquatic plants. Aquatic plants में कौन कौन से adaptations present रहते हैं? You are supposed to list them in your notebook. And third question is how frogs are adapted to live in water. I just deleted the questions. I am writing these questions once again for you students. First was what breathing organs are found in octopus and in whales. Our second question was list adaptations found in aquatic plants, and the question number 3 is how frogs are adapted to live in water as well as on land. So this is all for today's class, students. Hope you will complete your homework and submit that work to me on my WhatsApp number. Till then, keep reading and do the proper revision of your chapters. See you in our next class, students. Take care.